अस्सलाम वालेकुम। बलगम और सीने की तकलीफ जड़ से खत्म करनी हो तो मेथी दाने का इस्तेमाल करें। कलौंजी का अर्क दही में मिक्स करके बालों में लगाने से बाल कभी सफेद नहीं होंगे। चावल खाने के बाद दूध ना पिएं, मैदे की बीमारियों का बाइस बनता है। अगर सर में शदीद दर्द रहता हो, ऐसे लोग पालक का इस्तेमाल ना करें। कुव्वते बा की कमी वाले धनिये का इस्तेमाल ना करें। आंखों की बीमारी में मछली या खजूर नहीं खानी चाहिए। अमरूद खाने के चंद घंटे बाद तक पानी बिल्कुल नहीं पीना चाहिए। शुगर वाले मरीज शकरकंदी और चुकंदर से इज्तनाब करें। शीशे के टूटे हुए गिलास के छोटे टुकड़े का कोई जर्रा अक्सर फर्श पर ना रह जाए। इनको अच्छी तरह से साफ करने के लिए गूंदा हुआ आटा इस्तेमाल करें। सलाद के पत्ते ज्यादा देर तक ताज़ा रखने के लिए सिरके को सलाद में डालें। शहद की मक्खी का काटने का दर्द ज्यादा होता है। एक प्याज का टुकड़ा लेकर मुतासरा जगह पर रगड़ें, इससे आराम महसूस होगा। गाजर और मूली ज्यादा देर तक ताज़ा रखना है तो इन्हें पानी में डिबोकर रेफ्रिजरेटर में रख दें। ये आपको ऐसे मिलेंगी जैसे ताज़ा हों। बादाम के छिलके आसानी से उतारने के लिए इन्हें कुछ मिनट के लिए गर्म पानी में रख दें। सेब की सतह पर अगर लीमू के कतरे लगा दिए जाएं तो वो एक तवील मुद्दत तक ताज़ा रहता है और ब्राउन नहीं होता। लाल बेगों से जान छुड़ाने के लिए तमाम किनारों पर किचन में बोरिक पाउडर डालें। खड़े होकर ग़िज़ा ना खाएं, वरना दिल और तीली के अमराज में मुब्तला हो जाएंगे। अंडे उबालने के बाद ठंडा करके ना खाएं, वरना तिली और दमा की बीमारी में मुब्तला हो सकते हैं। अगर किसी को शदीद खांसी हो और गले में भी दर्द हो तो 1 चम्मच शहद और 1 चम्मच अदरक का रस मिक्स करके रात को सोते वक्त पी लें। 3 रातें मुसलसल ये अमल करें, इंशाअल्लाह खांसी और गले की खराबी दूर हो जाएगी। आधे गिलास पानी में 2 चाय के चम्मच जीरा डालकर 5 मिनट तक उबाल लें, फिर पानी को छान लें। फिर जीरे के पानी में 2 चाय के चम्मच शहद और लेमन डाल दें और मिक्स करके सुबह निहार मुंह पी लें। 1 माह में तकरीबन 10 किलो वजन कम हो जाएगा। उम्मीद वासिक है कि ये वीडियो भी मालूमाती लगी होगी। चैनल पे न्यू है तो इसे सब्सक्राइब कर लें। अल्लाह हाफ़िज़।